आज क्या हुआ है कि कल्याण ज्वेलर्स में परसों एक रैली था, कल एक बड़ा करेक्शन हुआ था। क्यों करेक्शन हुआ था? क्योंकि ओनर ने एक कंपनी की उनकी प्रमोटर स्टेक को प्लेज कर दी। मार्केट को कॉन्फिडेंस नहीं है तो स्टॉक गिर गई। टाटास न्यूज़ में टाटास इंडियाज़ नंबर 1 ब्रांड बन गई, ग्लोबल में टॉप 60 ब्रांड्स में है। इनका ब्रांड पोजीशन बहुत तगड़ा है। रिलायंस, बजाज भी ये टॉप ब्रांड्स में आ रहे हैं। प्रोमोटर इंटीग्रिटी को पता लगाने के लिए ये ब्रांडिंग बहुत यूज़फुल है।